दुनिया में पाए जाने वाले कुछ ऐसे जीव जो डायनासोर से पहले भी इस धरती पर मौजूद थे और आज भी हमारी धरती पर जिंदा है। नंबर 1 हॉर्स शू क्रैब। अनोखी प्रजाति का ये समुद्री केकड़ा जो दुनिया के सबसे प्राचीन जीवों में से एक है। इसका सबसे पुराना फॉसिल साल 2008 में कनाडा में मिला था, जो कि करीब 450 मिलियन साल पुराना था और ये केकड़ा आज भी हमारी धरती पर मौजूद है। इसी के साथ इसके खून से कई तरह के मेडिसिन बनाए जाते हैं, इसीलिए इसका बहुत ज्यादा शिकार किया जाता है। नंबर 2 देखने से पहले अगर तुम भी एक गंदे से केकड़े नहीं बल्कि एक अच्छे इंसान हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो और अपनी फोन की बैटरी परसेंटेज भी कमेंट कर देना। देखते हैं किसकी सबसे ज्यादा है। नंबर 2 जेलीफिश। 90s के अनुसार जेलीफिश का जन्म डायनासोर से लाखों करोड़ साल पहले हुआ था और ये आज भी दुनिया में मौजूद है। ऐसा इसीलिए क्योंकि जेलीफिश की ज्यादातर प्रजातियां इमोर्टल यानी कि अमर है और जब तक कोई जानवर इन्हें खा नहीं लेता, जब तक